Realme फ़ोन 2 Pro में अगर आप मैसेज रिंगटोन या नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएंगे और यहाँ पे आपको देखना नोटिफिकेशन वॉल्यूम कितनी तेज़ है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद नोटिफिकेशन साउंड कौन सी रखनी है वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके की नोटिफिकेशन साउंड आपको काफ़ी सारी मिल जाती हैं। अगर आप नन पे क्लिक कर देंगे तो कोई साउंड आपकी नहीं बजेगी। अगर आप ऐप ऐड न्यू साउंड पर जाएंगे और यहाँ पे आपको आपके ब्राउजर आपके जो फाइल मैनेजर में कोई साउंड वगैरह पड़ी हुई है तो उस पर क्लिक करके आप उसको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद सेव कर देंगे, वही साउंड यहाँ पे आपकी लग जाएगी।